मतलब भाई ये चल क्या रहा है फ्री फायर में, मतलब जो अभी तक नहीं हुआ फ्री फायर इतिहास में वो अब होने जा रहा है। यार इतना क्या प्यार है भाई ईवो गन से। यार शॉटगन में ईवो लाओ चलो चलता है, एआर में लाओ चलता है, स्नाइपर में लाओ तो भी चलता है, लेकिन भाई पिस्टल में, अब भाई वो पिस्टल में ला रहे हैं। हाँ भाई वही पिस्टल जिससे ज्यादा सुरक्षित आप अपने मुक्के से महसूस करते हो, ये बड़ी अच्छी बात है। जिसको हाथ में लेने के बाद आपसे बोट नहीं मरता, वो पिस्टल की ईवो आ रही है। और उसमें से भी सबसे महान पिस्टल G18 जिसकी ईवो स्किन ये होने वाली है। और ये मत सोचना भाई ये आने की संभावना, भाई ये आ चुका है, बस हमारे सर्वर में आना बाकी है, बाहर के सर्वर में आ चुका है। और भाई अगर हमारे सर्वर में ना दे ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि भाई इनका ऑलमोस्ट सारे कस्टमर ही हम ही हैं। फिर अपना काम खल्लास। कुछ नहीं रह गया। खैर गाइस आप लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपने फेवरेट ईवो गन का नाम